हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज अपनी अल्टो में अपन आर्मरेस्ट लगवाने आए। चलिए दिखाते हैं आपको आर्मरेस्ट और फिर कॉस्टिंग बता दें कितनी कॉस्ट को लगी है इसमें आर्मरेस्ट लगवाने में। चलिए तो दिखाते हैं आपको आर्मरेस्ट की पूरी प्रोसेस। फ्रेंड्स, भैया ने ये निकाल दिया अपना, यहाँ पे लगा रहता है हैंड ब्रेक के पास, ये निकाल दिया। इसके बाद ये सब पत्ती में कसेंगे, फिर दिखाते हैं आपको सब आगे आगे। वीडियो को स्किप नहीं करना, तो आपको कुछ समझ में भी नहीं आएगा आपको कैसे लगा कैसे नहीं लगा। तो फ्रेंड्स, ये अपना आर्मरेस्ट ये लग गया है अपना, यहाँ से एडजस्ट हो जाएगा। ये सामान वामान रखने की स्पेस हैगी, आराम से आपका सामान वामान वॉलेट वगैरह मोबाइल सब आ जाएंगे इसके अंदर। यहाँ से आप इसको सीधा कर सकते हैं जैसा आपको एडजस्ट करना हो, और यहाँ से होगा एडजस्ट, ये सीधा ऊपर ये बाहर आ जाएगा। दिख रहा होगा आपको, बाहर आ रहा है, ये नीचे आ जाएगा बिल्कुल। ये आपको और एडजस्ट करना है इसको ऊपर करके, जैसा एडजस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो कैसा लगा आपको आर्मरेस्ट गाड़ी में ये पूरा लुक? गाड़ी का आर्मरेस्ट काफ़ी अच्छा लग रहा। अगर आपको पसंद आया हो तो आप वीडियो को जरूर लाइक करना और कमेंट बताना आपको ये कैसा लगा आपको आर्मरेस्ट। और इसमें जो कॉस्ट अपन को लगी है वो 1000 रुपये लगी कॉस्ट अपन को, फिटिंग वगैरह। और आप हाइट के एडजस्ट करना है, ये बोट लगी, ये नीचे हो जाएंगे, ये पूरा नीचे है। अभी ऊपर करना हो तो यहाँ तक आ जाता है, ये यहाँ तक आ जाएगा, आपको सब कुछ हो जाएगा इसमें। आप आराम से बेहतरीन हैंड ब्रेक ऊपर नीचे आराम से कर सकते हैं, गेयर सब कुछ आराम से आएगा आपको। तो कमेंट बताना हमें आप कैसे लगा आपको। पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करना और कमेंट बताना हमें आप, बच्चे को सब्सक्राइब कर देना हमारे आप। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।